मम्मा मम्मा चलिए ना हम लोग बर्फ पर स्केटिंग करेंगे, इसकी तरह देखिए ना कितना मजा आएगा। मेरे पास वहाँ पर जाने के लिए पैसे नहीं है, डिस्टर्ब मत करो, जाओ यहाँ से। हाँ मम्मा आप कहीं भी नहीं घुमाती हो मुझे। अच्छा घूमना है तो सुनो, इस पेपर के अंदर होल करके तुम्हें अपने शरीर को इस पेपर के अंदर बिना फटे हिलाना है, और अगर नहीं पिलाओगे तो नहीं जाओगे। ये लो। हाँ ठीक है मम्मा मैं ट्राई करता हूँ। मैं इसे कैंची से काट लेता हूँ, ये होल हो गया। अब मैं इसके अंदर आराम से घुस जाऊंगा। अरे ये तो यार फट गई, अब मैं क्या करूँ। ऐसा करता हूँ इसको मैं दूसरे तरीके से काट लेता हूँ। हाँ इस बार मैं इसको स्क्वायर शेप में काट लेता हूँ। लगता है अब मैं इसके अंदर चला जाऊंगा। इसको यहाँ पर रख लेता हूँ, अब मैं जाता हूँ। अरे यार ये भी फेल हो गया, अब मैं क्या करूँ यार। भैया भैया आप इतनी मेहनत मत करो, आपकी इस वीडियो को कोई भी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता है। छोटी तो टेंशन मत ले, इस बार सभी लोग कर देंगे। कैसे काटूं आइडिया। मैं एक मूवी में देखा था वैसे ही काटूंगा। सबसे पहले मैं इस पेपर को मोड़ लेता हूँ, उसके बाद कुछ इस तरीके से डिजाइन को बना लेता हूँ। अब इसको कैंची से काट लेते हैं। हमारा सभी लाइन कट चुका है, अब इसको फाड़ लूंगा। मम्मा मम्मा ये देखो मैंने कितना बड़ा होल बनाया है। अब मैं इसके अंदर आसानी से जा सकता हूँ। अरे मैं क्या, हम दोनों इसके अंदर आसानी से जा सकते हैं। अरे वाह बेटा बहुत बढ़िया है, चलो मैं अब तुम्हें आइस वाली जगह पर घुमाती हूँ। मम्मा बहुत अच्छा लग रहा है, वो मजा आ गया।